ये शांत शुरू होता है, पहले एक शांत आसमान, फिर काले बादल जमा हो जाते हैं, फिर आसमान चुपचाप चार्ज हो जाता है। बादलों के अंदर टाइनी वाटर ड्रॉप्स टकराते हैं, आइस पार्टिकल्स टकराते हैं, इलेक्ट्रॉन्स स्वैप करते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज बनाते हैं। बादल का टॉप पॉजिटिव हो जाता है, बॉटम नेगेटिव हो जाता है। जब चार्ज बहुत बड़ा हो जाता है, बादल के अंदर एक ब्राइट लाइटनिंग बोल्ट चमकता है, आसमान को रोशन करता है, जिसके बाद एक डीप थंडर रोल होता है। सेफ रहें, घर के अंदर से देखें।